गुड मॉर्निंग क्लास नाइन्थ. आई विश यू ऑल अ वेरी हैप्पी न्यू ईयर. सो इन दिस क्लास वी आर गोइंग टू स्टार्ट अ न्यू चैप्टर दैट इज द बॉन्ड ऑफ लव इन आर बीहाइव पोर्शन. सो वी आर गोइंग टू स्टार्ट चैप्टर नाइन दैट इज द बॉन्ड ऑफ लव. जो बॉन्ड हम शेयर करते हैं प्यार का दूसरे लोगों से या किसी पेट से, ये हम आज इस चैप्टर में वी आर गोइंग टू स्टडी इन दिस चैप्टर. So this chapter is on page 113 and we are going to start with the before you read. Can there be a love and friendship between human beings and wild animals? You have usually seen there is a bond of love between human beings and pet animals. But have you ever seen a bond of friendship or bond of love between pet animals, wild animals and human beings? Let's read a fascinating account of an orphaned sloth bear. Sloth bear होते हैं जो बर्फ में पाए जाते हैं. They are known as sloth bear. That was rescued by the author. And the author rescued the sloth bear. And how they develop a bond of love, friendship, we are going to study in this chapter. Sloth bears, not bear, bear बोलते हैं. Sloth bears inhabit forest areas. They are inhabit उनकी आदत होती है. They used to live in forested areas, forest areas में, including the tropical rainforest of India and grasslands at lower elevations. जितने भी lower altitude पे होते हैं areas, वहां पर ये पाए जाते हैं. Sloth bears have very shaggy hairs and long muscles. उनके बहुत सारे क्या होते हैं, shaggy, बहुत सारे hairs होते हैं उनकी body पर. Using their claws to dig, they used to dig, उनके पंजों से they used to dig, खोदना शुरू खोदते हैं वो. They can use their lips to form a tube. They can use their lips to form a tube also. Which can go deep into the ground, ताकि वो अपने मुंह को इस तरीके से बना लेते हैं ट्यूब की तरह और वो नीचे तक चली जाती है. और into hard to reach areas like dead trees for their food. And वो अपने जो माउथ है उसको इस तरीके से कर लेते हैं कि वो ट्रीज के अंदर तक चले जाते हैं टू सर्च इन सर्च ऑफ देयर फूड. Their main food is termites. उनकी जो main food होता है, their main food is termite. Termite is demuck. You can hear them suck up their food from several feet away. They can suck अपना जो food होता है उसको वो बहुत feet away से भी चूस लेते हैं. I will begin with Bruno, my wife's pet sloth bear. The writer says that मैं start करता हूँ Bruno से, जो कि मेरी wife का क्या था, pet sloth bear था. I got him from her by an accident. मैं उसको एक accident से, मतलब एक incident हुआ मेरी life में और उससे वो जो वो मिला था. 2 years ago, we were passing through the sugar cane fields near Mysore. मैसूर के जो sugar cane के जो गन्ने के खेत थे, हम वहां से जा रहे थे. People were driving away the wild pigs from the fields by shooting at them. और जो जो लोग थे वहां पे जंगली सुअरों को, पिक्स को वहां से भगा रहे थे बाय एमिंग और बाय शूटिंग एट देम. सम वर शॉट एंड सम वर एस्केप्ड. कुछ तो शॉट हो गए पर या कुछ बचकर चले गए. वी बॉट दैट एवरीथिंग वॉज ओवर व्हेन सडनली अ ब्लैक स्लॉथ बियर केम आउट पेंटिंग इन द हॉट सन. और जब भी हम वहां थे, we what we have seen, suddenly a sloth bear came and he was very panting, मतलब हाफ रहा था. और he was due to the hot sun, sun के कारण he was not feeling well और इसलिए वो बाहर आ गया था. Now I will not shoot a sloth bear wantonly, but unfortunately for the poor beast, one of my companions did not feel that way about and promptly मतलब होता है जानबूझकर shot the bear on the spot. तो मैंने कहा कि I will not shoot a bear, मैं bear को नहीं मारूंगा, but one of my companions, one of my जो मेरे साथी थे, he said he was not वो तो उसको मारना ही चाहते थे. एंड प्री प्रॉम्प्टली डेलिबरेटली उन्होंने उसके ऊपर क्या किया, he just aimed at him and shot. As we watched the fallen animal, we were surprised to see that the black fur on its back moved and left the prostrate body.
प्रोस्ट्रेट बॉडी मतलब ये हुआ कि हमने देखा जैसे ही वो फॉलन गिरा जमीन पर तो उसकी जो फर था इट लाइड एंड द एनिमल मूव आफ्टरवर्ड और उसके आगे जाने लगा. देन ही सॉ इट वॉज अ, देखा हमने क्या था वो, इट वॉज अ बेबी बेयर. हमने सडनली ये रियलाइज किया कि उनकी जो फर था वो निकल के जाने लगा और तब हमने वेन वी नोटिस्ड इट इट वॉज अ बेबी बेयर दैट बीन राइडिंग ऑन इट्स मदर बैक वेन द सडन शॉट हैड किल्ड हर. और तब हमने ये रियलाइज किया कि जो मदर थी जो बेबी वो अकेली नहीं थी, अ बेबी बेयर वॉज ऑन हिज ऑन इट हर बैक, उसकी बैक पर था. एंड जब वो मरी, जब उसको बंदूक की गोली लगी, शी फेल एंड जो बच्चा था वो जाकर गिर गया. द लिटिल क्रिएचर रैन अराउंड इट प्रोस्ट्रेट पेरेंट मेकिंग अ पिटिफुल नॉइज. अब जब उसके किसी के यूजुअली द एनिमल्स हैड ऑल्सो इमोशंस, उनके भी इमोशंस थे, तो जैसे ही उन्होंने देखा कि उसकी मदर की डेथ हो चुकी है तो ही स्टार्टेड क्राइंग एंड ही स्टार्टेड मेकिंग पिटिफुल नॉइज, आवाजें निकालने लगा. ही स्टार्टेड क्राइंग. I ran up to it to attempt a capture. मैं भागा वहां से, to attempt it, मैं उसे capture करने के लिए भागा. It scooted it into the sugar field. और वो जाकर किसमें छुप गया, scooted run away into the sugar fields. Sugar fields में जाकर वो क्या हो गया, भागकर छुप गया वो वहां जाकर. Following it with my companions, मैं अपने साथ में अपने companion जो साथी थे उन्हें लेकर गया. I was at able to grab it by the scruff of its neck while it snapped and tried to scratch me with its long hook claw. अब मैंने जाके उसको पकड़ने की कोशिश करी, मैंने यहां से गर्दन से उसको पकड़ने की कोशिश करी, बट उसने क्या करना शुरू कर दिया, ही स्टार्टेड स्क्रैचिंग मी, उसने मुझे ही स्क्रैच करना शुरू कर दिया और मुझे ही मारना उस टाइम पे शुरू कर दिया. So we are going to study till here only, do the hard words of this chapter. This is all for today. Thank you.